अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप लोग? लेयर फार्मिंग यानी अंडों का काम करने से पहले सबसे बड़ा सवाल ज़हन में ये आता है कि कौन-सी तरह की फार्मिंग की जाए? फ्लोर फार्मिंग की जाए यानी फर्श के ऊपर मुर्गियाँ पाली जाएँ, कंट्रोल में या ओपन शेड में, या केज सिस्टम लगाया जाए यानी कि नेस्ट लगा के बैटरी केज हो या कराची केज हो। केज सिस्टम में और फ्लोर सिस्टम में मुनाफे की क्या रेशो है, इन्वेस्टमेंट की क्या रेशो है, क्या एडवांटेजेस हैं, क्या डिसएडवांटेजेस हैं? आज की वीडियो में हम इसी को कवर करेंगे कि अगर आप कमर्शियली लेयर फार्मिंग करने जा रहे हैं तो के कौन सी तरह की फार्मिंग आप करेंगे, केज वाली या फ्लोर वाली? उसमें मैं आपको बताऊंगा इन्वेस्टमेंट का क्या दोनों में फर्क है, प्रोडक्शन में क्या फर्क है, डिजीज रिस्क कितना है दोनों में, और दोनों की प्रॉफिटेबिलिटी क्या है। और हम ये भी बात करेंगे कि पाकिस्तान में कौन सा सिस्टम ज्यादा सक्सेसफुल है या ज्यादा कौन सा सिस्टम अप्लाई किया जाता है। तो वीडियो के साथ रहिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी के बटन को लाजमी प्रेस कीजिएगा। वीडियो पसंद आने पे आपने इसको लाइक जरूर करना है। देखिए दोस्तों, पाकिस्तान में दोनों सिस्टम हैं। पाकिस्तान में इस वक्त ऑलमोस्ट 70% फ्लोर फार्मिंग की जाती है। डीप लिटर सिस्टम हम इसको बोलते हैं। फर्श के ऊपर मुर्गियां पाली जाती हैं, सीमेंट के या लोहे के खुड्डे बना के रखे जाते हैं, और 30% केज फार्मिंग की जाती है। अब कौन सी फार्मिंग आपने करनी है, इसका जवाब मुनहसर करता है चार चीजों के ऊपर। बजट के ऊपर, आपकी जेब में कितने पैसे हैं, आपके पास जगह कितनी अवेलेबल है, आपकी मैनेजमेंट स्किल्स क्या हैं, और आप किस मार्केट को टारगेट कर रहे हैं। आप लोकली अंडा सेल करना चाहते हैं या कमर्शियली बड़े पैमाने पे अपना ब्रांड बना के बड़ी मार्केट, बड़े स्टोर्स को आप फॉलो करना चाहते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं केज सिस्टम की। केज सिस्टम में जो स्क्रीन के ऊपर आप देख रहे हैं, कराची केज भी है, जिसके ऊपर ऑलरेडी मैं ये वाली वीडियो बना चुका हूं कि अगर आपने कराची केज लगाना है तो कैसे लगाना है। हम इंशाल्लाह बैटरी केज के ऊपर भी बात करेंगे आने वाली वीडियो में। इसमें तकरीबन 5, 7, 9 बर्ड्स पर नेस्ट रखे जाते हैं। ठीक है, बैटरी केज में यानी कि जो एच टाइप केज केज होता है, और जो स्क्रीन पे आपको दिखा रहा हूँ दूसरा ए टाइप, जो मैं अब आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ, इस तरह से बर्ड रखे जाते हैं। इनकी बीटें नीचे आती हैं, अंडा मैनुअली या ऑटो कलेक्ट होता है, बीटें मैनुअली भी आप रिमूव कर लेते हैं या कन्वेयर बेल्ट के ऊपर वो रिमूव हो जाता है। सबसे पहला बेनिफिट ये है कि केज सिस्टम में कम जगह में ज्यादा अंडा आप डाल सकते हैं, ज्यादा मुर्गी प्लेस कर सकते हैं। यानी कि अगर आपके पास एक शेड है जिसकी चौड़ाई 40 फीट है और लंबाई 200 फीट है, अगर उसके ऊपर आप केज में मुर्गी डालेंगे तो कम से कम उसमें आपकी 10 से 12,000 बर्ड आपके बड़े आराम से प्लेस हो जाएंगे। केज के अंदर आपको अंडा बिल्कुल साफ सुथरा मिलता है, अंडे की मार्केट बेहतर होती है, रेट आपको बेहतर मिलता है, अंडे की ब्रेकेज कम होती है, यानी कि जो वेस्टेज होता है, अंडा टूटता है कलेक्शन के दौरान, या मुर्गी अंडे को खाना शुरू हो जाती है, उसको अपना ही अंडा पीने की आदत लग जाती है, वो वाले मसाइल नहीं आते। क्योंकि अंडा जैसे ही मुर्गी देती है वो ढलान होती है, वो यहाँ पे आके जैसे आप स्क्रीन पे देख रहे हैं यहाँ लाइन में लग जाता है, वहां से आप आराम से उनको क्रेट्स के अंदर रख लो। फीड की बचत बहुत अच्छी होती है, यानी कि केज के अंदर यह कहा जाता है कि कम से कम 5 ग्राम पर बर्ड फीड की बचत होती है, और ज्यादा से ज्यादा 10 ग्राम पर बर्ड पर डे फीड की बचत भी हो सकती है। यानी कि अगर आपके पास 10,000 बर्ड हैं तो ये फर्क लाखों में चला जाता है। केज सिस्टम में आपकी डिजीज मॉनिटरिंग बहुत आसान होती है, क्योंकि आपके सामने 7 बर्ड या 9 बर्ड एक नेस्ट में आ रहे हैं, आप निशानी लगा सकते हैं कि इस बर्ड की आज क्या सूरत हाल है, अगले खुड्डे में देख सकते हैं, उससे अगले नेस्ट में आप देख सकते हैं, इजीली आप मॉनिटर कर सकते हैं। अब इसके डिसएडवांटेज क्या है? बेनिफिट्स तो हमने देख लिए। सबसे पहले इनिशियल इन्वेस्टमेंट बहुत ज्यादा है। मैनेजमेंट के लिए टीम वो रिक्वायर्ड होगी जिसको स्किल्स ये वाली आती हो कि वो केज सिस्टम को कैसे मैनेज करना है। दूसरा, इसमें एक फैक्टर आ जाता है वेलफेयर कंसर्न का। लोग, ऐसी सोसाइटीज हैं जो ये कहती हैं कि आप बर्ड्स के ऊपर जुल्म कर रहे हैं, कि आप एक ही केज के अंदर उनको खड़ा रखते हैं, उनको घूमने फिरने की आजादी नहीं होती, जिससे बोन वीक होना शुरू हो जाती है, कैल्शियम डेफिशिएंसी का बड़ा। और केज सिस्टम के अंदर आप डिपेंडेंट होते हैं पूरे सिस्टम के ऊपर ही। अगर आपका केज का कोई मसला हो गया तो आपको वो सिस्टम अलग से बाय करना पड़ता है। अगर उसमें कन्वेयर बेल्ट खराब हो गया तो उस दिन अंडे की कलेक्शन बेहतर नहीं होगी, या अगर आपकी जो बीटें नीचे आ रही हैं उनको साफ करने के लिए भी आपको अलग से अमला रिक्वायर्ड है, अगर आपने कराची केज लगाया हुआ है। अगर आपका बैटरी केज है तब भी आपको वेस्ट मटेरियल के लिए भी अलग से एक्सपेंस करना पड़ता है। अलग से गाड़ियां आती हैं, फिर उनकी बायोसिक्योरिटी को देखना पड़ता है कि वो शेड के अंदर से ना आए, एक खास जगह पे जाके वो कन्वेयर बेल्ट गिरे, वो बीटें इकट्ठी हो, वहां से वो कलेक्ट करके वो लेके जाए। अब हम बात करते हैं फ्लोर के ऊपर जो फार्मिंग आप कर रहे हैं, उसमें सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि थोड़े पैसों में काम हो जाता है, थोड़ी मुर्गी में काम हो जाता है। 1,000 मुर्गी भी रख सकते हैं, 2,000, 5,000, 10,000 से आप काम शुरू कर सकते हैं। अमला आपको कम रिक्वायर्ड होता है, बिजली के मसले आपको कम आते हैं,
आपको इसके लिए सिस्टम छोटा चाहिए होता है। फ्लोर के ऊपर मुर्गियां आपको इजी माहौल में रहती हैं, नेचुरल एनवायरनमेंट के अंदर रहती हैं, ज्यादा कुछ सेटअप नहीं करना पड़ता और घर की छत के ऊपर भी आप कर। डिसएडवांटेज क्या है? मोर्टेलिटी ज्यादा होती है, अंडा गंदा होता है, कीड़े आने का, कॉक्सी आने का खतरा होता है ज्यादा, फीड की वेस्टेज होती है क्योंकि फीड आप बर्तनों में डालते हैं या प्लेटों में डालते हैं, मुर्गी वहां पे फीड वेस्ट करती है। एग कलेक्शन भी डिफिकल्ट होती है, आपको बार बार बाल्टियों को साथ जाना के अंदर चक्कर लगाना पड़ता है, फिर उसमें अंडे की ब्रेकेज का मसला बढ़ जाता है। डेली अगर आप 10-15 पेटियां ले रहे हैं तो उसमें आपकी कम से कम 2-3 ट्रे जो हैं 60-70-100 अंडा आपका टूटना शुरू होता है, वो लॉस में चला जाता है। अब आ जाता है इन्वेस्टमेंट का कंपैरिजन। अगर आप केज लगाने जा रहे हैं उसके लिए आपको कम से कम जो पैसे रिक्वायर होंगे, अगर आप एक 10,000 बर्ड का फार्म लगा रहे हैं तो 10,000 बर्ड के लिए आपको ऑलमोस्ट 2500 से 3,000 पर बर्ड कॉस्ट आपको चाहिए होगी, केज की और लैंड की, कंस्ट्रक्शन की, क्योंकि ये ओपन शेड तो नहीं बनेगा। जब आप बैटरी केज लगाएंगे तो कंट्रोल शेड होगा। हाँ, अगर आप ओपन शेड लगाते हैं और उसके अंदर आप कराची केज लगाते हैं तो आपके लिए मसले होंगे, आपको उसको भी सेमी कंट्रोल या कंट्रोल करना पड़ेगा। जैसे मैं आपको पुरानी वीडियो में बता चुका हूँ कि मलिक सदीक साहब ने भी उस शेड में कराची केज जरूर लगाया है जो 310 रुपए पर बर्ड कॉस्ट पड़ी है, कि बैटरी केज से 50% कम पैसे लगे हैं। लेकिन फ्लोर फार्मिंग से वो फिर भी महंगा पड़ेगा क्योंकि उनको दोबारा से शेड में पंखे लगाने पड़ेंगे, पैड लगाने पड़ेंगे, प्रॉपर लाइटिंग का बंदोबस्त करना पड़ेगा। मोटे मोटे अल्फाज में 2500 से 3,000 पर बर्ड कॉस्ट आएगी और ये इनिशियल कॉस्ट 10,000 बर्ड की 2.5 से 3 करोड़ चली जाती है। दोस्तों, ये जो कॉस्ट आपको मैंने बताई है केज की, ये अभी सिस्टम की कॉस्ट है, लैंड की, सिस्टम की, इक्विपमेंट्स की कॉस्ट है। इसके अंदर आपके बर्ड के पालने की कॉस्ट नहीं है। वो 1500-1700 पर बर्ड अंडा आने तक उसकी कॉस्ट अलग है। ठीक है, उसके ऊपर हम किसी और वीडियो में बात करेंगे। अगर हम फ्लोर फार्मिंग की बात करें तो 800 से 1200 रुपए पर बर्ड कॉस्ट आएगी। ओपन में भी आप उसको कर सकते हैं, आप उसको कंट्रोल में भी कर सकते हैं, दोनों तरह से किया जा सकता है। सेमी कंट्रोल भी आप कर सकते हैं और इसमें इन्वेस्टमेंट आपकी आ रही है 80 लाख से लेके 1 करोड़ 20 लाख 25 लाख में, यानी कि उससे इन्वेस्टमेंट ऑलमोस्ट 40% 50% कम है। बात यहाँ पे वही है कि जितना गुड़ डालेंगे उतना मीठा होगा। आप ज्यादा पैसे लगाएंगे तो एफिशिएंसी ज्यादा आएगी, आपकी प्रॉफिटेबिलिटी भी ज्यादा होगी। अब हम प्रोडक्शन और परफॉर्मेंस की बात करें तो केज के अंदर ऑलमोस्ट आप चले जाते हैं 90 से लेके 95-96% तक आप प्रोडक्शन कोई पीक ले सकते हैं एक दिन में, यानी इतना अंडा आ जाता है। 10,000 मुर्गी में आपका 950 अंडा आ सकता है, 960 अंडा आ सकता है। मोर्टेलिटी कम होती है, अंडा क्लीन होता है, बर्ड आपका परफॉर्म बेहतर करता है। अगर यही आपने ओपन फार्म किया हुआ है और फ्लोर के ऊपर है तो आप 85 से 90% के दरमियान रहते हैं, यानी कि अंडे की प्रोडक्शन भी कम है। आप बहुत अच्छा मैनेज कर लें, आप उसको ओपन शेड को कंट्रोल में शिफ्ट कर लें फ्लोर के ऊपर, तो फिर आप 90 से ऊपर जा सकते हैं। 90, 91, 92 से 95 ग्राम 95 एग परसेंट तक आप एग प्रोडक्शन ले सकते हैं। लेकिन उसमें फिर आपकी कॉस्ट बढ़ जाएगी, आपकी पंखों की कॉस्ट बढ़ जाएगी, आपके फैन लग जाएंगे, आपकी दीवारें खड़ी होंगी, जहाँ पे आपने विंडोज दी हुई थी, जालियां लगाई हुई थी, वहां पे आपको पर्दा लगाना पड़ेगा, दीवारें करनी पड़ेगी ताकि पंखों का यूनिफॉर्म फ्लो हो। सबसे बड़ा बेनिफिट तो ये है कि आपको 5% अंडा भी ज्यादा मिल रहा है और 5 ग्राम फीड भी आपकी कम खर्च हो रही है केज के अंदर। अच्छा जी, डिजीज और एनवायरनमेंट की बात करें तो केज के अंदर वर्म्स नहीं आते क्योंकि बीट आती है वो नीचे चली जाती है। बर्ड्स को अपनी ही बीट पिक करने का, कंटेमिनेशन का, फीड के अंदर बीट के मिलने का तो 0% चांस है क्योंकि फीड अलहदा से वो खा रहा है, बीट एक जगह पे आ रही है। ठीक है, और जिसकी वजह से कॉक्सी भी नहीं आती, वर्म्स भी नहीं आते, कॉक्सी के बहुत कम चांसेस होते हैं। इसी तरह अगर हम फ्लोर की बात करें तो वहां पे वहीं पे बर्ड बीट कर रहा है, वहीं बैठ रहा है, जिसकी वजह से कॉक्सी के चांसेस भी बढ़ जाते हैं, जिसकी वजह से वर्म्स के कीड़े आने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। केज में बैक्टीरियल इन्फेक्शन कम से कम होती है, आप इजीली उसको मैनेज कर सकते हैं। आपको पता चल सकता है कि किस नेस्ट की, किस लाइन की, किस नेस्ट के अंदर बर्ड डैमेज है, आप वहां से उसको निकाल सकते हैं ताकि बाकी बर्ड आपके बेहतर है, उसको कलिंग पैन में डाल सकते हैं। लेकिन फ्लोर के अंदर बर्ड किस तरह से मैनेज करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। देखिए, बात वही है कि आप जितना गुड़ डालेंगे उतना मीठा होगा। केज आपने लगाया, बैटरी केज लगा लिया या कराची केज लगा लिया, आपकी एग प्रोडक्शन बेहतर होती है। आपने 5% डेली एग आपके ज्यादा आ रहे हैं, तो आपने 10,000 बर्ड प्लेस किया, 5% आप केज फार्मिंग में अंडे की प्रोडक्शन बेहतर ले रहे हैं, तो डेली का 500 अंडा आपके पास ज़्यादा आ रहा है। एक महीने में आपका 15,000 अंडा आपका आएगा ज़्यादा
फ्लोर फार्मिंग और केज फार्मिंग में फ़र्क 5% का भी हमने सिर्फ डाला है। तो ये पेटियाँ बनती हैं ऑलमोस्ट 41 पेटी, 41 से 42 पेटी। अगर हम सिर्फ 41 पेटी ही लगाएं तो 41 पेटी का आज का मौजूदा रेट अगर लगाते हैं तो 2 लाख रुपए आपको बच रहे हैं, ज़्यादा बच रहे हैं, आपका प्रॉफिट ज़्यादा है। अगर हम 8,000 रुपये रेट लगाएं तो ये 3 से 3.25 लाख रुपए आपको मंथली ज़्यादा प्रॉफिट आ रहा है। और साल के ऊपर ले जाएं तो आप देखें 40 लाख रुपए आपको सिर्फ 5% अंडा बेहतर लेने में, बेहतर मैनेज करने में आपको ज़्यादा मिल रहा है केज के अंदर। अब हम मिसाल ले लेते हैं फीड की। आपका 10,000 परिंदा फ्लोर पे है, 10,000 केज में है। आप केज वाले परिंदे को 100 ग्राम फीड दे रहे हैं एक दिन में एक परिंदे को। तो कैलकुलेट करें, ये आपके तकरीबन 20 बैग बनेंगे, यानी कि 100 को मल्टीप्लाई करेंगे हम 10,000 के साथ, तकसीम करेंगे हम इसको 50,000 के ऊपर, यानी किलोग्राम और किलो को हमने फर्क को हमने देखना है। तो ये 20 बोरियां आपकी बन रही हैं। 10,000 बर्ड 20 बैग खा रहा है। ठीक है जी, ये आपका 20 बैग खा रहा है केज में। लेकिन फ्लोर के अंदर आपको ये 100 ग्राम पूरा करने के लिए 105 ग्राम फीड देनी पड़ती है, क्योंकि बर्ड डेली 5-10 ग्राम फीड वेस्ट कर रहा होता है। तो 5 ग्राम भी अगर वेस्ट हो रही है तो 5 ग्राम का अगर हम डेली निकालें फर्क तो कितना निकलता है वो आपको मैं बताने जा रहा हूं। 5 मल्टीप्लाई बाय 10,000 बर्ड और तकसीम 50,000, ये डेली का एक बैग बनता है। एक बैग जो कि इस वक्त 6,500 रुपीज का है। 6500 रुपए डेली आप लॉस कर रहे हैं फ्लोर फार्मिंग के ऊपर। तो 6500 मल्टीप्लाई बाय 30 करेंगे तो 1,95,000 रुपए का लॉस है आपका 10,000 बर्ड में। तो केज फार्मिंग में आप कम से कम 2 से 2.25 लाख रुपए ज्यादा कमा रहे होंगे पर मंथ, फीड 5 ग्राम बचा के और 5% अंडा बेहतर लेके फ्लोर फार्मिंग की निस्बत। अगर आप 5% अंडे को भी छोड़ दें, बहुत अच्छी फार्मिंग को कर रहा है। मैं भी फ्लोर फार्मिंग कर रहा हूँ कंट्रोल शेड के अंदर और अल्हम्दुलिल्लाह 95-96% लेता हूँ। लेकिन 5 ग्राम जो फीड वेस्ट हो रही है उसको मैं खुद भी मैनेज नहीं कर पाता। इसके लिए केज की तरफ जाने वाला ही हमारे पास एक आखिरी हल है। तो उसके लिए क्या करेंगे? 5 अगर आप ये भी बचा रहे हैं तब भी 20 लाख रुपए आपको एक साल में बच रहे हैं केज फार्मिंग के अंदर, चाहे आप कराची केज लगाएं, चाहे आप बैटरी केज लगाएं। इसमें फीड की कॉस्ट सेम है। अब यहाँ पे आप लोगों के लिए मेरा डॉक्टर कामरान का क्या मशवरा है? मशवरा ये है कि आप अब ज़ाहिर है करोड़ों रुपए तो लेके नहीं बैठे, पाकिस्तान के हालात ऐसे हैं, कैश फ्लो है कोई नहीं। तो मशवरा यह है कि थोड़ी फार्मिंग से शुरू करें, 1000 मुर्गी से शुरू करें, फ्लोर फार्मिंग पे शुरू करें, प्रैक्टिस करें, प्रैक्टिकल नॉलेज लें। मुर्गी, अंडे वाली मुर्गी 2 साल का प्रोसेस है। 6 महीने उसके अंदर रेयरिंग है, 5 महीने, उसके बाद 15 महीने, 16 महीने आपको वो अंडे देती है। फिर आप उसको मोल्ड पे कर लें तो आप 3 साल तक अंडे भी ले सकते हैं। लेकिन इसमें आप सीखते बहुत कुछ हैं। आपके पास 1000 परिंदे के पैसे हैं फ्लोर के लिए, आप उससे शुरू कर लें। 2000 के पैसे हैं वहां से शुरू करें, लेकिन शुरू करें फ्लोर फार्मिंग से। और जैसे जैसे अल्लाह ताला आपको वसअत दे वैसे वैसे काम को बढ़ाते जाए। मैं ऐसे बेशुमार फार्मर्स को जानता हूं जिनको मैं कंसल्ट करता हूं। रऊफ साहब हैं लाहौर के अंदर, फ्लोर फार्मिंग कर रहे थे, लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह वो केज पे जा रहे हैं। उसी बर्ड में जहां उनका 3500 बर्ड आ रहा था, 3000 आ रहा था, वहां पे अब वो 5000 6000 बर्ड केज लगा के कराची केज वो लगा रहे हैं। किस तरह कि एक साल एक साइकिल पूरा उन्होंने फ्लोर के ऊपर गुजारा, पैसे कमाए और उन पैसों को री इन्वेस्ट करके केज पे शिफ्ट हो गया। देखिए सिलसिला शुरू हो गया। तो मशवरा यह है कि फ्लोर फार्मिंग से शुरू करें अगर आपके पास थोड़ा बजट है। अगर आप कमर्शियली सीरियसली काम करना चाहते हैं, आपके पास बड़ा बजट है, तो फिर गो फॉर द बैटरी केज। दोस्तों उम्मीद है आपको मजा आया होगा, आपको समझ आई होगी कि किस तरह से फर्क है फ्लोर में, यानी फर्श पे मुर्गियां डाल रहे हैं, लिटर में डाल रहे हैं, और या केज में आपको कितना बेनिफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है। लेकिन प्रोसेस स्लो स्लो होता है। जैसे मलिक सदीक साहब, ये वीडियो आप देखेंगे, ये पिछले 40 सालों से अंडे वाली मुर्गी का काम कर रहे हैं। इनके वालिद साहब फिर आगे ये खुद कर रहे हैं और अब ये केज के ऊपर ऐसा ऐसा शिफ्ट हो रहे हैं। इट टेक्स टाइम, लेकिन करना अल्टीमेटली आपके जहन में फोकस ये हो कि आपने केज के ऊपर शिफ्ट होना। और अगर आपके पास पैसे हैं तो आप शुरू ही केज से करें। जैसे कि हमारे फार्मर मलिक वकास साहब, माशाल्लाह फ्रेंड्स प्रोटीन उनका चूजा आ चुका है रेयरिंग के लिए, कुछ बर्ड आ गया है, कुछ आने वाला है। 1 लाख बर्ड का अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने ये फार्म लगाया है और अल्लाह ताला उनकी रोजी में बरकत दे। तो ये दोनों चीज़ों के हवाले से अगर आपको फिजिबिलिटी चाहिए तो आप पीआर मैनेजर से रब्ता कर सकते हैं या पेट्रियन पे जाकर परचेज कर सकते हैं, या मुझसे आप
कंसल्ट कर सकते हैं। मास्टर ब्रॉयलर फार्मिंग कोर्स को परचेज करना है तो आप इस क्यूआर कोड को स्कैन करेंगे। मास्टर लेयर फार्मिंग के ऊपर बेहतरीन किस्म का कोर्स डिजाइन कर रहा हूं, जल्द आपको मेरी वेबसाइट पे मिल जाएगा। और एक और गुड न्यूज भी है, एक सरप्राइज भी है, इंशाल्लाह वो भी जल्दी ही आपको मेरी इन वीडियोस के थ्रू आप तक पहुंच जाएगा। चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब करें, घंटी के बटन को लाजमी प्रेस कीजिएगा। वीडियो पसंद आने पे आपने इसको लाइक करना है। आप लोगों से मुलाकात होगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।